तो हेलो दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपका मेरे इस चैनल में। और दोस्तों आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ एक बहुत ही बेहतरीन हेयर ड्रायर जो कि नोवा कंपनी का है। दोस्तों अगर हमें हेयर स्टाइलिंग करनी होती है तो हमें हेयर ड्रायर की ज़रूरत पड़ती ही है, और अगर हमारे पास एक अच्छा हेयर ड्रायर नहीं है तो हम उतनी अच्छी हेयर स्टाइलिंग भी नहीं कर सकते। तो मैं आज आपके लिए लेके आया हूँ नोवा का हेयर ड्रायर जो है NV888 2000 वॉट का, और ये बिल्कुल अभी न्यू ही आया है मार्केट में। और दोस्तों मैं इसको मार्केट से ही लेके आया हूँ, मुझे 500 रुपीज़ में ये पड़ा, और इसका प्राइस जो है बिल्कुल अच्छा है इसके रेट की मुकाबले, क्योंकि मैंने अपने दोस्तों से सुना है बहुत ही अच्छा एक हेयर ड्रायर है। तो बिना कुछ टाइम वेस्ट किए हुए चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। देख सकते हैं फ्रंट साइड इसके लिखा गया है न्यू नोवा, और ब्लैक हेयर ड्रायर की पिक्चर है, और नीचे लिखा गया है 2000 वॉट हेयर ड्रायर पर्सनल, और इस साइड NV888। और इसके ऊपर की बात करें तो ऊपर के साइड लिखा गया है न्यू नोवा 2000 वॉट हेयर ड्रायर पर्सनल, और यहाँ NV888 आयरन स्ट्रॉन्ग। और पीछे की साइड देखें तो इसमें एक रेड कलर का हेयर ड्रायर बनाया गया है, और बाकी वही लिखा गया है। साइड्स की बात करें तो इस साइड लिखा गया है कुछ इसके बारे में बताया गया है। पर्सनल हेयर ड्रायर, 2 टेम्परेचर सेटिंग्स, एयर इनटेक फिल्टर, 2 स्पीड सेटिंग्स, पावर सप्लाई 110V, 220V एंड 2000 वॉट, कूल सॉफ्ट पर्सनल फिंगर डिफ्यूज एंड स्टाइलिंग नोबल्स, हैंग अप हुक, कूल स्लाउट लोअर नॉइस लॉन्ग लाइफ। और यहाँ एक हेयर ड्रायर की बनी है। इसमें मुझे लगता है इसमें 2 ही कलर्स आते हैं, एक जैसा आप देख सकते हैं रेड है और एक ब्लैक है। तो बाकी कुछ नहीं दिया गया है, तो चलिए हम इसको फटाफट ओपन करके देखते हैं मुझे कौन से कलर का हेयर ड्रायर मिला है। मैंने अभी तक इसको ओपन नहीं किया है। चलिए फटाफट इसको ओपन करते हैं। ओपन कहाँ से होगा, तो यहाँ आप देख सकते हैं बैक साइड से ऐसे ओपन कर रहा हूँ मैं इसको, और ये मैंने इसको ओपन कर लिया है। और मुझे एक रेड कलर का हेयर ड्रायर मिला है, तो चलिए इसको बाहर निकाल लेते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं मैंने इसको बाहर निकाल दिया है, अभी ये पॉलीथीन के अंदर है, बाहर निकाल देखते हैं। तो देख सकते हैं आप एक बहुत ही अच्छा मेरे सामने यहाँ हेयर ड्रायर आ चुका है। आप इसको आगे से देखिए कैसे इसमें स्प्रिंग्स वगैरह लगे हुए हैं, और बैक साइड भी मैं आपको इसकी दिखा देता हूँ। और एक काफ़ी अच्छा एक नोवा का हेयर ड्रायर है, इसमें 2 बटन्स हमें यहाँ मिलते हैं, इनके बारे में भी मैं आपको बताऊँगा। उससे पहले और चीज़ें देख लेते हैं हमें क्या क्या मिला है। तो हमें एक पेज जैसा मिला है जिसमें इसके बारे में लिखा गया है, देख सकते हैं। और उसके अलावा हमें एक ये भी मिला है जिसको हम आगे अटैच करके एयर को वन साइड लिफ्ट कर सकते हैं, ये आप देख सकते हैं ऐसे। बाकी इसकी वायर है, आप देख सकते हैं, और कुछ नहीं है। इसको पूरा निकाल देता हूँ, इसको निकाल दिया है, आप देख सकते हैं ये ऐसी है। तो चलिए मैं इसके बटन्स के बारे में अब बात कर लेता हूँ। तो दोस्तों सबसे पहले ये जो नीचे वाला ब्लैक बटन है, अगर हम इसको यहाँ 0 पे, ये आप देख सकते हैं फुल मैं इस साइड कर दूँ तो ये ऑफ़ हो जाएगा। और अगर हम मीडियम में इसको रखें जो है 1, तो इससे जो है इसकी स्पीड थोड़ी कम रहेगी, या नॉर्मल भी आप कह सकते हैं। और अगर हम एक और बार इसको ऐसे कर दें जब ये डबल 1 पे चला जाएगा तो इसकी स्पीड काफ़ी हाई हो जाती है। और आगे हम देखते हैं तो रेड बटन में दोस्तों अगर हम 0 की साइड रखते हैं तो ये कूल एयर देता है, अगर हम मीडियम में रखते हैं तो ये कूल एंड हॉट मिक्स एयर देता है, और अगर हम डबल 1 पे रखते हैं तो ये बिल्कुल हॉट एयर देता है। और दोस्तों बाकी आप देख सकते हैं नोवा का काफ़ी अच्छा एक हेयर ड्रायर है, देख सकते हैं अंदर से भी इसको और बैक साइड से, और इसके साथ ये भी मिला है। तो चलिए मैं इसको आपको ऑन करके दिखाता हूँ। दोस्तों मैंने इसको स्विच के साथ अटैच कर दिया है, आप देख सकते हैं, और अब मैं इसको ऑन करूँगा। चलिए देखते हैं। अभी मैंने स्विच को ऑन नहीं किया है, मैं पहले इसको बंद कर देता हूँ। इसको बिल्कुल मैंने स्विच ऑन कर दिया है, अब मैं इसको भी ऑन करूँगा तो देख सकते हैं चल पड़ा है, चल पड़ा है, ठीक ठाक ही हवा दे रहा है, कूल
ठंडी हवा ये अभी मुझे इस टाइम दे रहा है, और अगर मैं थोड़ा सा आगे करूँ तो ये ठंडी और गर्म हवा मुझे थोड़ी मिक्स दे रहा है। और अगर मैं एक और बटन आप देख सकते हैं, एक और कर दिया मैंने आगे, अब ये हॉट एयर मुझे प्रोवाइड कर रहा है। और अगर हम नीचे बात करें तो ये आप देख सकते हैं इसकी स्पीड काफ़ी बढ़ चुकी है इस टाइम। तो चलिए हम इसको बंद कर देते हैं अब। और आप देख सकते हैं कितनी अच्छी तरह से इसने वर्क किया। और जैसे जैसे ये ठीक है, मतलब मुझे काफ़ी अच्छा ये हेयर ड्रायर लगा। और अब हम इसको बालों पे यूज़ करके देखते हैं कैसा लगता है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा ये मुझे हेयर ड्रायर लगा। और अगर आपको भी ये बाय करना है तो आप सिंपल मार्केट्स में, जो मार्केट है उनमें आप इसको बाय कर सकता हैं। नोवा 2000 वॉट अगर आप हेयर ड्रायर मांगेंगे तो आपको 500 रुपीज़ में ये मिल जाएगा। दोस्तों अगर आप मेरे चैनल में पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक का बटन ज़रूर दबा दें। मैं ऐसी ही अच्छी अच्छी वीडियोस लाता रहता हूं। और हेयर स्टाइलिंग और स्टाइलिंग से जुड़ी वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें। थैंक यू एंड वेलकम।